नमस्कार, हरे कृष्णा। अक्सर वायरल इन्फेक्शन ठीक होने के बाद यानी कि खांसी, जुकाम, बुखार ये ठीक होने के बाद जो खांसी है वो जल्दी से ठीक नहीं होती है। वो कई बार हफ्ता 2 हफ्ता भी ले जाती है ठीक होने में। और नॉर्मली जो खांसी रह जाती है उसको हम बोलते हैं क्रूप, जिसमें खांसी की आवाज बहुत ही डिफरेंट सी होती है, जिसे हम कहते हैं बार्किंग कफ, कुत्ता खांसी, या फिर बहुत ही डीप रिसाउंडिंग टाइप ऑफ कफ होता है। सो इसमें 3 बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक रेमेडीज हैं जो इस तरह के बार्किंग कफ में बहुत अच्छा काम करती हैं। वन ऑफ देम इज एकोनाइट 30, Pongea 30 and Hipersul 30. So depending on your condition, any one of these can be given and it will help you cope with your cough problem. Thank you.